महाराज परीक्षित कहने लगे हैं कलयुग, बोले तुम सबकी बातें छोड़ो, तुम सिर्फ ये बताओ कि तुम्हारे अंदर भी कोई गुण है। जवाब दिया महाराज मेरे अंदर भी गुण है। हाँ, तुम्हारे अंदर क्या गुण है? कलयुग कहता है महाराज माफ करें, देखो मैं कलयुग भी हूं और करयुग भी हूं, और मैं किसी से ये कहने नहीं जाता हूं तुम ऐसे नहीं ऐसे चलो, मैं किसी से कहने नहीं जाता हूं। लेकिन समझाया अब दशा क्या है। खुदाई करी खोटी करनी कलयुग को दोष लगा, कलयुग कहता है महाराज मैं किसी से ये कहने नहीं जाता हूं तुम ऐसे नहीं ऐसे चलो। अब लोग कर्म तो खुद करते हैं और बाद में वही लोग कहते हैं क्या करें कलयुग चल रहा है। खुदाई करे खोटी करनी कलयुग को दोष लगा, कलयुग कहता है महाराज माफ करना, देखो ये गुण और अवगुण तो हर किसी के अंदर है। महाराज परीक्षित कहते हैं कलयुग तुम सारी बातें छोड़ो, सबकी बातें छोड़ो, तुम हमें सिर्फ इतना बताओ कि तुम्हारे अंदर कोई गुण है। बोले है क्या? हाँ। कलयुग कहता है महाराज सबसे बड़ा गुण एक है। क्या है? तो कलयुग ने समझाया महाराज ने, बताओ। कि कलयुग केवल नाम आधार, कलयुग केवल नाम आधार, सुमिरे सुमिरी नर उतर ही पारा, सिया राम जी की जय, ओ सीता राम जी की जय, राजा राम जी की जय, राम जी की जय। कहता है महाराज मेरे अंदर सबसे बड़ा गुण एक है। सतयुग त्रेता द्वापर में हजारों वर्षों तक तपस्या किया करते थे लेकिन भवसागर से पार नहीं हो पाते थे, और मेरे राज्य में ऐसा कुछ है नहीं। सारे दिन काम करो, सारे दिन काम करो, ज्यादा नहीं, अगर थोड़ी देर भी बैठ करके सच्चे दिल से परमपिता परमात्मा का नाम ले लिया तो वो भी भवसागर से पार हो जाता है। और बताएं महाराज सतयुग त्रेता द्वापर में अगर तुमने किसी के प्रति अपने हृदय में गलत कुछ सोच लिया तो वो मनसा पाप लग जाता था सोचने मात्र से, और मेरे राज्य में ऐसा भी नहीं है। तुम दूसरे के प्रति कितना भी सोचो लेकिन मनसा पाप नहीं लगेगा। कब तक नहीं लगेगा? जब तक तुम उस बात को किसी दूसरे से कहोगे नहीं, तब तक। और बताएं महाराज जिस तरीके से ब्रह्मा जी ने सतयुग त्रेता द्वापर को रचा है उस तरीके से हमें भी बनाया है। अगर आपने हमें मार दिया तो फिर ब्रह्मा जी की आंख टूट जाएगी,
अब फैसला आपके हाथ में है, आप हमें मार रहे हैं या फिर छोड़ रहे हैं। हम महाराज परीक्षित ने जब ये सुना कि कलयुग को मारने से अगर ब्रह्मा जी की आन टूट रही है तो हम कलयुग को मारेंगे नहीं। जब आप ये कलयुग, जी महाराज, बोले हम तुम्हें मारेंगे नहीं। कलयुग कहने लगा महाराज यही तो मैं चाह रहा हूं, लेकिन आप तो मान ही नहीं रहे। परीक्षित कहते हैं एक बात है, क्या? तुम हर जगह नहीं रहोगे। कहाँ रहेंगे? बोले हम तुम्हें जगह बताएंगे और तुम उसी जगह पर रहोगे। कहा महाराज कोई बात नहीं, आप हमें जगह बता दीजिए, हम वहीं पर रहेंगे। तो महाराज परीक्षित समझाते कलयुग, जिस जगह जुआ की बाजी हो और झूठी गपोलियां चलती हो, जिस जगह स्वर्ण की कांति रहे, बस वही तेरा स्थान रहे। जवाब दिया है कलयुग। जिस जगह पर शराब पी जाती हो, जहां पर वैश्याएं रहती हो, भाई का दुश्मन भाई हो, जहां पर पंच अन्यायी हो, गुरु का कोई सम्मान न हो, भगवान का कोई नाम न हो, तुम इस जगह पर रहो। कलयुग कहता है महाराज सच बताएं, जगह तो आपने बहुत बता दी। बोले भाई इसीलिए तो बता दी, बड़े आराम से रहो। जवाब दिया महाराज आराम कहाँ कर पाएंगे, हम तो इधर से उधर भागते फिरेंगे, आराम कहाँ करेंगे महाराज।
इतनी जगह दी है तो आप कृपा करके एक जगह और दे दीजिए ना। तो महाराज परीक्षित ने यह कह दिया, कलयुग तुम सोना में निवास करो। और जब ये कहा है कि सोना में निवास करो, पृथ्वी अपने भेष में आती है, धर्म अपने भेष में। और कलयुग ने देखा, सोचा अब हम कहां जाए। क्या देखा महाराज परीक्षित सोने का मुकुट पहने हैं। एक बात सोची, इधर उधर काहे को भागोगे। हाँ तो कलयुग छोटो रूप बनाया, और कलयुग छोटो रूप बनाया, सोने को मुकुट देख चढ़ आया। क्या देखा महाराज परीक्षित, सोने का मुकुट पहने हैं। कलयुग ने छोटा सा रूप धारण कर लिया, महाराज परीक्षित के सर पर सवार हो गया। जो मुकुट पहने थे इस मुकुट में बैठ गया। महाराज परीक्षित ने नहीं जाना कि हमारे सर पर कलयुग सवार हो गया। लेकिन यहां ये कैसे कह दिया कि जो महाराज परीक्षित मुकुट पहने थे इस मुकुट में बैठ गया। क्योंकि भगवान श्री कृष्ण गीता में अपने मुखारबिंद से स्वयं कहते हैं कि धात नाम अस्म कांचनम, यानी धातुओं में सोना मैं हूं। और जरा सोचो, जहां भगवान बैठे हो, क्या कलयुग वहां रुक सकता है? कलयुग महाराज परीक्षित के सर पर सवार हो गया। वो कभी कहते हैं कि जो सोना बेईमानी का होता ना, उसमें तो कलयुग का ही वास होता है। अब आप लोग ये सोच रहे होंगे जो परीक्षित मुकुट पहने थे ये क्या बेईमानी का था? कभी कहते हैं कि जो परीक्षित मुकुट पहने थे ये मुकुट इनका नहीं था। इनके बाबा भीम जब जरासंध को मार करके आए हैं तो उसका मुकुट अपने साथ में लेके आए। और जिस दिन महाराज परीक्षित जंगल में घूमने के लिए गए उसी मुकुट को पहन के गए। और इनके बाबाओं का होता तो शायद ये बच भी जाते। महाराज परीक्षित ने नहीं जाना कि हमारे सिर पर कलयुग सवार हो गया। ये अश्व पर सवार हुए और महलों की तरफ बढ़ गए। रास्ते में जा रहे थे लेकिन इन्हें बड़ी तेजी से प्यास लगी। ऋषि समीक के आश्रम में तब पहुंच गओ तपधारी। ऋषि समीक के आश्रम में तब पहुंच गओ तपधारी। क्या देखा? जहाँ बैठे देखे संत ध्यान कहूँ अंत सुनो सरदारी। अब देखी संत को भूप निवास बिचारी।